सो गाइस देखो बाइक का कैसा साउंड आ रहा है यार, टिक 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 करके। देखो यामा वालों सालों देखो अब क्या कैसा साउंड आ रहा है। बहुत जन ने कमेंट किया था कि R15 के बारे में बोला तो बहुत जन गुस्सा हो गए। एक जन भी सॉरी ने भी बोला भाई। तो उन लोगों के लिए एक ही बात बोलूँगा भाई, पहले बाइक का आवाज़ सुनो, ठीक है। 2 बार हुआ था ये देखो आर्म रॉकर, पहले जो मैंने चेंज किया था वो देखो। ये रॉकर जो मैंने चेंज किया था इसका प्राइस कितना मालूम है? 8,000 रुपये है यार, 8,000 रुपीज़। तो आप लोग ये बताओ इतना खर्चा, आप जो आएगा खर्चा वो 22,000 का आएगा। आप लोग ही बताओ यार। जस्ट बाइक का पहले साउंड सुनो फिर कमेंट करके ज़रूर बताना। सो गाइस देखो बाइक का कैसा साउंड आ रहा है यार, टिक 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 करके। देखो यामा वालों सालों देखो अब क्या कैसा साउंड आ रहा है बाइक में। देखो इंजन में देखो टिक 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 करके आवाज़ आ रहा है। देखो सुनो, इधर कुछ हेड में कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। तब से बहुत देर से भाई, मतलब पीछे एक जन को लेकर धक्का दे के स्टार्ट हुआ बाइक भाई। जस्ट देखो यार क्या प्रॉब्लम है यार। R15 लेने से पहले बस ज़रूर ये वीडियो शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा। देखो भाई इंजन का हालात देखो, देखो टक टक करके आवाज़ आ रहा है यार, टक टक करके आवाज़ आ रहा है यार। परेशान हो गया भाई बाइक लेके यार। आप लोग ही बताओ भाई क्या करे भाई, इतना पैसा खर्चा भाई। 6 मंथ में भाई 2 बार बाइक सही किया यार, क्या बोलूँ। और देखो साउंड जोर से दे रहा हूँ, देखो क्या हो रहा है। देखो साउंड जोर से दे रहा हूँ, ठीक है। आवाज़ कैसा आ रहा है देखो भाई। आप लोग ही आप देखो वीडियो पूरा। तो गाइस एक बंदे ने कमेंट किया था, एक भाई ने कमेंट किया था कि आप ठीक टाइम से इंजन ऑयल नहीं चेंज करते। तो मैं एक बताना चाहता हूँ, मैं भाई टाइम से इंजन ऑयल चेंज करता हूँ, सब कुछ टाइम से ही करता हूँ। तो बाइक में क्या बोलो, R15 यामा कंपनी को जल्दी से जल्दी शेयर कर दो भाई। इस इंजन में सच में प्रॉब्लम है, एक बाइक में नहीं भी और भी ज़्यादा प्रॉब्लम है वैसे बाइक। इस इंजन में बहुत प्रॉब्लम है सच में यार, बहुत लोगों के इसी एक ही प्रॉब्लम है। जब यामा शोरूम में मैंने कल गया था फिर देखा भाई इस बाइक में भी और भी एक प्रॉब्लम है। भाई भी ने कमेंट किया था भाई, उन लोगों के लिए थैंक्स, जो भी कमेंट किया बताने के लिए थैंक्स। सबका राय है भाई, सभी बताएगा कमेंट में, तो ज्ञान तो सभी देंगे भाई, इस बाइक कोई नहीं। और सच में जो भी बोल रहा हूँ भाई, इस बाइक में सच में प्रॉब्लम है। और वीडियो में सब कुछ मैंने बता दिया। तो ख़रीदने से पहले एक बार सोच के खरीदो। लास्ट बार मैं बता रहा हूँ सर, खरीदने से पहले एक बार सोच के खरीदो। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ।